जी हाँ फ्रेंड, आज फ्रेंड हम आपको बताने वाले हैं टाटा स्काई में एचडी साउंड कैसे करें, एचडी आवाज कैसे करें। आपके घर में टीवी लगी है, एलईडी लगी है, आपको कौन से कंडीशन में करना है या नहीं करना है, आपको पूरी की पूरी डेडिकेट जानकारी मिलेगी। इसलिए सही जानकारी के लिए वीडियो को पूरा और ध्यान से वॉच करें। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप चैनल पर नए आए हो तो इधर कहीं आपको लाल कलर का बटन शो हो रहा होगा, वो दबा के घंटे को दबा देना ताकि नई नई वीडियो हमारे ऐसे ही मिलते रहे। तो हम चलते हैं हमारे टीवी की स्क्रीन पर और वो आपको एचडी सेटिंग, एचडी साउंड वगैरह करके बताते हैं। तो जी हाँ फ्रेंड देख लो, ये हमारा एचडी सेटअप बॉक्स है टाटा स्काई फ्रेंड आपके सामने। और इसमें फिर हम आपको एचडी साउंड करना सिखाएंगे, आप कैसे जो एचडी आवाज़ कर सकते हो, डोल्बी ऑडियो वगैरह आप कैसे कर सकते हो वो हमको बताएंगे। तो वीडियो को पूरा वॉच करना, ठीक है फ्रेंड। तो आपको लेना है टाटा स्काई का रिमोट लेना है, ठीक है फ्रेंड। देख लो ये रिमोट आपके सामने, तो फिर आपको लेना है रिमोट लेके फ्रेंड आपको सेटिंग का बटन होगा या ऑर्गेनाइजर का बटन होगा, जैसे मैं पहले भी वीडियो में कहता हूँ, ठीक है। या तो होगा ऑर्गेनाइजर का बटन होगा, देख लो, या होगा सेटिंग का। इन दोनों में से एक बटन होगा, वो आपको करना प्रेस। जैसे फ्रेंड आप बटन प्रेस करोगे तो आपको आ जाना है प्रयोक्ता सेटिंग। फ्रेंड देख लो आपके सामने ये प्रयोक्ता सेटिंग, ठीक है। अगर इंग्लिश की हुई है तो यूजर सेटिंग होगा, नहीं तो प्रयोक्ता सेटिंग। इधर आपको आ जाना है फ्रेंड। कैसे आओगे, ये देखो फ्रेंड, ये डाउन वाला बटन, नीचे वाली बटन आपको करना प्रेस। फ्रेंड जैसे बटन आप प्रेस करोगे तो आप इधर आ जाओगे। इधर आके आप करना ओके। कैसे ओके करोगे, तो फ्रेंड देख लो ये ओके का बटन है, सेलेक्ट का, ये करना प्रेस। जैसे फ्रेंड आप ये बटन प्रेस करते हो फ्रेंड देख लो आपके सामने, देख लो फ्रेंड ये एचडी, ये देख लो आपके सामने ये साउंड सेटिंग, देख लो आपके सामने साउंड सेटिंग। तो इधर आपको आ जाना है। कैसे आओगे फ्रेंड, तो फ्रेंड देख लो ये है बटन का, ये देख लो डाउन वाला बटन, नीचे वाले आपको करना प्रेस। ये आपको प्रेस करके आपको आ जाना है साउंड सेटिंग में, ठीक है। इधर आके आपको करना ओके। कैसे ओके फ्रेंड, ओके बटन है, करना ओके। फ्रेंड जैसे ओके करोगे फ्रेंड देख लो नया इंटरफेस सामने आ गया आपके सामने, ठीक है फ्रेंड। देख लो फ्रेंड ये साउंड सेटिंग है, ठीक है फ्रेंड। तो इसमें फ्रेंड आप वॉल्यूम ऑफ सेट कर सकते हो, ठीक है। और फ्रेंड ये आपको मैन है, ये आपको चेंज करनी है, ठीक है फ्रेंड। तो कैसे करोगे वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है फ्रेंड। तो फिर इसके लिए आपको ये देखो फ्रेंड, ये डाउन वाला बटन ये आपको करना प्रेस करना पड़ेगा। जैसे मैंने बटन प्रेस करोगे तो फ्रेंड देखो अब ये पीसीएम की हुई यानी कि नॉर्मल है, ठीक है। तो आपको इधर से आप चेंज करना, ये ना ये बटन ये आपको इससे लेफ्ट वाला बटन, इससे आपको करना चेंज, देखो फ्रेंड। तो उसमें फ्रेंड आपको दो ऑप्शन और मिलती है, ठीक है। एक तो है फ्रेंड देख लो डोल्बी, आपके सामने फ्रेंड देख लो, एक तो है डोल्बी डिजिटल, एक है डोल्बी डिजिटल प्लस, जो कि देख लो फिर आपके सामने। तो इधर आपको करना है, इधर करके फिर आपको नीचे की ये बटन प्रेस करना, ठीक है फ्रेंड। ये बटन प्रेस करके इधर फ्रेंड आपको नॉर्मली पीसी किया हुआ, तो फ्रेंड ये बटन आपको प्रेस करके फ्रेंड देख लो आपको डोल्बी डिजिटल, इसमें फिर आपको एक ही ऑप्शन मिलता है, वो है डोल्बी डिजिटल, ठीक है। बस आपको इतना ही करना है, ठीक है। और आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, ठीक है फ्रेंड। और फ्रेंड ये जो वॉल्यूम है ये आप सेट कर सकते हो अपने हिसाब से। अगर फ्रेंड ये वॉल्यूम डिफॉल्ट वॉल्यूम सेट करते हो तो फिर इसके बाद आप फ्रेंड वॉल्यूम है जो वो आप कम ज़्यादा नहीं कर सकते, ठीक है। तो उसको सेट करने की जरूरत नहीं, जो नॉर्मली हुई आपको रहने देना। मेरे कहने का मतलब अब उसमें आपको भी चेंज करने की जरूरत नहीं है, ठीक है फ्रेंड। तो फिर अभी आप ये तो आपने कर लिया, अब फिर आप इसे सेव कैसे करोगे वो आपको बताता हूँ। फ्रेंड देख लो ये आपको इधर ब्लू कलर का बटन शो हो रहा है, देख लो आपके सामने, ठीक है। तो फ्रेंड देख लो इधर भी आपको ब्लू कलर का बटन शो हो रहा है फ्रेंड, ये देख लो आपके सामने ये येलो के पास में, ठीक है। ये आपको करना प्रेस। फ्रेंड जैसे बटन फ्रेंड ये प्रेस करते हो तो फ्रेंड जो आपके इसमें साउंड है वो चेंज हो चुका है और मैं आपको बताता हूँ। फ्रेंड देख लो ये साउंड है फ्रेंड, ये देख लो ये डोल्बी ऑडियो सेटअप हो चुका है आपके सामने। फ्रेंड देख लो इस जो उसके साउंड है वही परफेक्ट फ्रेंड आ जाएगा फ्रेंड। फिर मैं बता दूं फ्रेंड, यह बात ध्यान फ्रेंड आप जो फ्रेंड ये आप नोट कर लो ताकि आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं होगी फ्रेंड। मैं बता दूं, अगर आपके घर में एलईडी लगी है, दीवार टीवी, एचडी सेटअप बॉक्स है फ्रेंड, तो ये आप ये कर सकते हो, ठीक है। इसमें आपको इफेक्ट शो ऑफ होगा। अगर आपके घर में ऐसी पुरानी टीवी लगी है तो भैया इसका कोई भी फायदा नहीं है, मैं आपको बता दूं फ्रेंड, साउंड में कोई भी फर्क नहीं आएगा फ्रेंड। मैं आपको पहले से बता देता हूँ। आपके घर में दीवार टीवी लगी है, एचडीएमआई है, यानी कि फ्रेंड देख लो ये आपको ईवी केबल शो हो रही है, ऐसी एचडीएमआई लगी होगी दीवार टीवी में, एलईडी में, ठीक है। प्लस एचडी सेटअप बॉक्स होना जरूरी है, तभी फ्रेंड इसकी जो साउंड है वो आपको अच्छी सुनाई देगी, डोल्बी ऑडियो जो, ठीक है फ्रेंड, उसके हिसाब से। नहीं तो फ्रेंड टीवी में कुछ भी फर्क पड़ने वाला नहीं है, और ना ही फ्रेंड जो नॉर्मल बॉक्स आते हैं उसमें फर्क पड़ेगा फ्रेंड। तो फ्रेंड ये थे आज का जानकारी फ्रेंड, कैसे लगी आप हमको कमेंट बता सकते हो। और ऐसे रेगुलर वीडियो देखने के लिए आपको अभी लाल कलर का बटन शो रहा है, दबा के घंटे को दबा दें ताकि नई वीडियो हमारे से मिलते रहे। तो फिर मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक खुश रहे, हैप्पी रहे, आपका दिन शुभ हो।